देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले ये लगाना है पैड। ये जो टाइमिंग चेन पैड है, टाइमिंग चेन पैड भी कहते हैं, टाइमिंग चेन गाइड भी कहते हैं इसको। सबसे पहले आपको ये टाइमिंग चेन पैड लगाना है, फिर उसके बाद ये टाइमिंग चेन डालनी है। ये जो टाइमिंग चेन है ना, ये मैं रोलन की डालता हूँ इंजन में, और ये रोलन की टाइमिंग चेन है और नई पड़ रही है। तो फिर उसके बाद आपको टाइमिंग चेन डालने के बाद आपको सीधे ये क्रैंक ये पूरी क्रैंक असेंबल है, मैंने कंप्लीट होकर आ रही है इसका। ये ऑयल पंप गलारी, गियर, और ये मैन बेयरिंग, ये कनेक्टन रॉड असेंबली, और ये मैन बेयरिंग, ये टाइमिंग चेन की गलारी, ठीक है ना। और फिर आप इसको इस हिसाब से फिट करना है। ये ठोका पीटी इसमें ज़्यादा सही नहीं रहती है, और इसमें आपको हिसाब से दोनों तरफ, यानी इधर भी ताकत लगा के और इधर भी ताकत लगा के, इधर इधर, तो इसको आराम से ऐसे ही बिठाना है, ये ऐसे ही बैठ जाती है। और अब ये बैठ चुकी है आराम से बिल्कुल, ठीक है ना। और पहली तरफ हमने ये टाइमिंग चेन, ये अब ऐसे खींचने से, टाइमिंग चेन खींचने से ये इसमें कनेक्ट हो गई गलारी, ठीक। बाकी उधर की पहले साइड वेरिएटर की आप सील मत डालना, और सील यानी कोई भी टाइमिंग चेन की प्रॉब्लम होती है तो तब से क्लियर हो जाती है। अभी बात को ठीक हो गया, और ये क्रैंक बैठ गई। अब आपको करना यह है कि इसको अच्छे से, ये इसके सीट को साफ करना है, सही से अच्छे तरीके से, बढ़िया तरीके से साफ करना है इसको। इसमें और कुछ तो सिस्टम होता नहीं है कि ये मैस्ट्रो का इंजन है, मैस्ट्रो 100 सीसी सेल्फ स्टार्ट। और इसके बाद दूसरा चैम्बर, ये रहा दूसरा चैम्बर, देख रहे हो, नहीं देख रहे हो, कोई बात नहीं, दिख रहा होगा आपको। इसका भी अच्छे से साफ करना है, यानी ये जो सीट होती है ना, सीट, चैम्बर सीट, क्रैंक केस को अच्छे से साफ करना है। इसमें पैकिंग नहीं होता है, ये कंपनी से ही ऐसे आता है। कुछ गाड़ियों में पैकिंग आता है, पर वो बाइकों में ज़्यादा अधिकतर रहता है। कुछ बाइकें भी ऐसी हैं जिसमें कंपनी ने पैकिंग नहीं डाला है, और कुछ स्कूटियाँ हैं, ये देखिए आप। और यहाँ पर अब कोई अच्छा सा एनाबॉन्ड या फिर कोई भी पैकेज चिपकाने का ट्यूब यूज़ करें इस पर, क्योंकि ट्यूब लगा के जो लीकेज होती है, लीकेज नहीं होती है, और अच्छे तरीके से फिटिंग होती है, तो कोई दिक्कत नहीं आती ऑयल लीकेज की। भाई इसमें ज़्यादा कुछ नहीं होता, सिर्फ ये क्रैंक साफ होती है और टाइमिंग चेन का ध्यान रखना पड़ता है। और इसको हम ऐसे डालते हैं, ये बैठ चुका है बिल्कुल करेक्ट फिट। और इसके बोल्ट, है कि चैम्बर में पूरे सारे बोल्ट होते हैं, 9 बोल्ट होते हैं इसमें, 10.5 नंबर के आते हैं इसमें, ठीक है। ये बोल्ट टाइट होते हैं, 10 की गोटी से उसको बोल्ट अच्छे से टाइट करें, जो कहीं लूजिंग ना रहे, जो मोबिल लीक ना हो। ओके, बोल्ट लग गए सारे।
देखिए अब आपको इसका ध्यान रखना पड़ेगा, ये जो ऑयल पंप की गलारी होती है यहाँ पर को। अब इसके बाद जैसे ये चैम्बर के सारे बोल्ट टाइट होने के बाद फिर ये ऑयल पंप की गलारी लगती है यहाँ पर। कि ऑयल पंप की गलारी ऐसी होती है दिखने की, ये देखो ये यहाँ पर को इसमें एक ऐसे होता है ये, और ये एक इसमें पिन लगी होती है जो इससे घूमता है ये ऑयल पंप। यहाँ पर को इस हिसाब से देखिए फ्रेंड, ये ऑयल पंप की गलारी फिट हो गई है। ये देखिए आप, ये ऑयल पंप की गलारी है और ये नीचे ऑयल पंप है। इसका ऑयल पंप बहुत छोटा होता है और गाड़ियों के मुताबिक होता है, इसमें ढक्कन में होता है। से चोट लगानी पड़ती है क्योंकि इसमें रिंग होता है और इसके बुश भी होता है जो इसमें सेट बैठने में थोड़ी दिक्कत करता है, तो उसको हल्के से ठोकने से सेट बैठ जाता है। यही रहा इसके 2 वोल्ट। ओके, ये टाइट हो गए। देखिए आप, अब ये पूरा क्रैंक केस और ये क्रैंक केस बैठ चुका है, ये कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। अब और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, यानी अब इस साइड का हिस्सा रह गया ये मैग्नेट कॉइल का, और कॉइल लगने वाला सिस्टम रह गया है, वो लगेगा इधर। पहले साइड क्लच असेंबल फिट होगा और फिर इधर फ्लॉप किट एंड हेड फिट होगा, फिर उसके बाद कार्बोरेटर फिट होगा। वो